नमस्ते। मैं होम्योपैथी बांगाली डॉक्टर ए.के. विश्वास। अभी बदलते मौसम, ये बदलते मौसम में कभी बारिश, कभी धूप, कभी बादल हो सकते हैं। ये मौसम में आपका सर्दी, जुखाम, छींक, बदन गरम का रोग हो सकते हैं। आप लोग सोच रहे हैं जे 2-1 गोली खा के ठीक हो जाएगा, लेकिन ठीक तो हो जाएगा। आपका एक दिन के बाद खांसी चालू हो जाएगा। आपका परिवार का ऐसा टाइप कोई बीमारी होगा तो हमारा होम्योपैथीते परमानेंट इलाज के लिए मेडिसिन है। एक आर्सेनिक आयोड, दूसरा जलस्याम। ऐसा टाइप 2 ग्लोबिन्स का डब्बा लीजिए, एक में आर्सेनिक आयोड डाल दीजिए, एक में जलस्याम डाल दीजिए। आधा घंटा छोड़ के पहला आर्सेनिक आयोड, दूसरा बार जलस्याम लेते रहो 5-5 गोली। एक दिन का अंदर पूरा बीमारी आपका खत्म। ये हमारा मुंह का बात नहीं है, ये हमारा 25 साल का अनुभव। आज इतना ही, कल फिर मिलूंगा। धन्यवाद।